तो हेलो गाइस, मैंने जो मोमोज़ बनाए थे आपने पिछले वीडियो में देखा, तो अब वो हम मोमोज़ मेरे दोनों भाई चैलेंज करने वाले, अहमद एंड शाकिब। दोनों को हमने दिए हैं 5-5 मोमोज़ और जो भी जीतेगा तो उसे मिलेंगे ये 2000 रुपये। दिस इज चैलेंज। तो अहमद को मैंने चैलेंज किया है कि अहमद अगर मुझसे पहले 5 मोमोज खा ले सो आई गिव हिम दिस 2000 रुपीज। लेट्स सी। सो गाइज, आर यू रेडी? 1 2 3 गो। आराम से। ऐसे हम देख सकते हैं अहमद के प्लेट में इट इज वेल स्टफ्ड एंड बहुत अच्छा बना। आई एम एक टेकिंग टेस्ट। तो ऐसा लग रहा है मेरे को 2000 रुपए के लिए मोमोज पड़ने वाले हैं। जीत गया मैं। कैसे? पहले खा लो पूरा कंप्लीट। सो आप देख सकते हैं कि चीकू ने ख़त्म कर लिया है। अहमद का प्लेट ख़त्म हो गया है मोमोज से भरा हुआ। सो द विनर इज चीकू। तो भैया आप अपने 2000 रुपये अहमद को दे दो। That was very expensive momos for 2000 rupees per plate. I guess लाइफ का सबसे एक्सपेंसिव मोमोज खाया मैंने पर 2000 रुपीज पर प्लेट। ओके गाइस, चलो, थैंक यू फॉर वॉचिंग।